Chapter Nazism in Germany. First of all, you will write about First World War. First World War, आप हेडिंग बनाओगे First World War. First World War started in 1914 and ended in 1918 between Allied and Central Powers. Map को map का भी question आई है, map भी आना है paper में. Between Allied and Central Powers. पेपर में पूछते होते हैं अलाइड पावर्स लोकेट करो या फिर सेंट्रल पावर्स. फर्स्ट वर्ल्ड वार वाज स्टार्टेड इन 1914 एंडेड इन 1918 बिटवीन अलाइड एंड सेंट्रल पावर्स. अलाइड पावर्स में आप बताओगे यूके, फ्रांस, रशिया, यूएसए. यूएसए ने बाद में ज्वाइन की थी व्हेन रशिया केम आउट ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वार. यूके, फ्रांस मींस यूके एंड फ्रांस ने ये वार पूरी लड़ी है. यूके, फ्रांस, रशिया एंड यूएसए अलाइड पावर्स. एक्सेस पावर्स जर्मनी, जर्मनी, टर्की, ऑस्ट्रिया, हंगरी. जर्मनी, टर्की, ऑस्ट्रिया, हंगरी. फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्टेड इन 1914 एंडेड इन 1918 बिटवीन, इट वॉज फॉट बिटवीन अलाइड एंड एक्सेस पावर्स. अलाइड एंड एक्सेस पावर्स आपको दोनों पता होनी चाहिए. अलाइड पावर्स यूके, फ्रांस, रशिया, जर्मनी, यूएसए. सेंट्रल पावर्स जर्मनी, टर्की, ऑस्ट्रिया, हंगरी. सो दीज वर द सेंट्रल पावर्स. इज इट क्लियर? अर्लियर जर्मनी वॉज एट गुड पोजिशन. दिस क्वेश्चन विल नॉट कम इन पेपर. One mark questions can be asked from this topic. Okay? Earlier Germany was at good position and was winning the war. But when US, earlier Germany was at good position and was winning the war, but when US entered the war, US entered the war. जब यूएस वार में आया ना तो जर्मनी गॉट डिफीटेड. जर्मनी गॉट डिफीटेड व्हेन यूएस एंटर्ड द वार. इज इट क्लियर? अर्लियर जर्मनी वॉज एट गुड पोजिशन. Repeat it. First World War started in 1914, ended in 1918 between Allied and Axis powers. You should know Allied and Central powers. Okay? Allied and Central powers. Earlier Germany was at good position, but when US joined the war, Germany got defeated. Germany हार गया. Ruler Kaiser William. Germany overconfident हो गया था इस वार में, and जर्मनी गॉट डिफीटेड व्हेन यूएस एंटर्ड द वार. जब यूएस एंटर किया ना, अमेरिका एंटर किया तो जर्मनी हार गया. एंड रूलर केसर विलियम फ्लेड टू अदर कंट्री. फ्लेड टू अदर कंट्री. ही वॉज द रूलर देन एंड ही फ्लेड टू अदर कंट्री. रूलर केसर विलियम फ्लेड टू अदर कंट्री. Now, parliamentary parties of Germany. Parliamentary parties of Germany met at Weimar. Weimar is the name of the town of Germany. Parliamentary parties of Germany met at Weimar. Met at Weimar. To sign a constitution for Germany on federal lines. To sign a constitution for Germany on federal lines. So Weimar Republic was a government formed in Germany from 1919 to 1933. It was a government formed in Germany
from 9:10 to 9:10:33. Why this republic was known as Weimar? Because jitna bhi, because government was formed at Weimar. Weimar, it is the name of the town of Germany. Kyunki ye government Weimar mein bani thi. That's why it is known as Weimar Republic. Is it clear? Ruler Caesar William fled to other country and parliamentary parties of Germany met at Weimar and framed the constitution for Germany on federal lines. As the government was formed at Weimar, name of the town of Germany, Weimar, it is a town of Germany. As the government was formed in Weimar, so that's why it is known as Weimar Republic. And this government ruled from 1919 to 1933. Weimar Republic ne kitni der rule kiya Germany mein? 1919 se leke 1933. Is it clear? One more questions can be asked from this topic. Only one more questions can be asked from this topic which you have done just now. First World War B and Weimar Republic B. And Weimar Republic ka aap year and date note kar sakte ho. It's not given in the book, but you can note down 28th June 1919. This government was formed on 28th June 1919. Weimar Republic thi kya? Government of Germany. When Caesar William fled to other country, तो जर्मनी में पार्लियामेंट्री पार्टीज ने गवर्नमेंट बनाई. वो गवर्नमेंट का नाम क्या था? Weimar Republic. कहाँ पे बनी? Weimar. Weimar टाउन का नाम है, इसलिए उसका नाम पड़ गया Weimar Republic. And it ruled from 1919 to 1933. It was formed. This government was formed on 28th June 1919. Is it clear? Now come to next topic. 3 mark, 5 mark question can be asked in the paper from this. ठीक है, 3 mark और 5 mark question can be asked from this topic. Treaty of Versailles. Treaty of Versailles. Treaty of Versailles. अब इसमें आप बताओगे, this treaty was signed between, this treaty was signed between, किस किस में साइन हुई? Allied powers and Germany. This treaty was signed between Allied powers and Germany. Allied powers and Germany. Allied powers held Germany responsible for the war. Allied powers held Germany for the war. That's why they forced Weimar Republic to sign a treaty, to sign a treaty with them. This treaty was not in the favor of Germany. It was against the prestige of Germany. This treaty was not in the favor of Germany. It was against the prestige of Germany. It was disgrace treaty. Disgrace treaty thi. And humiliating act made by Weimar Republic. It was disgrace treaty and humiliating act made by Weimar Republic. Treaty of Versailles was signed between Allied and Allied powers and Germany. Allied powers held Germany responsible for the war, and that's why they forced Weimar Republic to sign a treaty with them. This treaty was not in the favor of Germany. It was against the prestige of Germany. It was disgrace treaty. It was humiliating act made by Weimar Republic. Humiliating act made by Weimar Republic. Now the next is terms. Terms of the treaty. अब इस treaty की terms क्या थी? Terms, शर्तें क्या थी इस treaty की? Terms of the treaty. First, no. What were the terms of the Treaty of Versailles? First,
Germany had to pay 6 billion pound as war fine. Germany had to pay how much fine? 6 billion. Billion bola maine. 6 billion pound as war fine. Germany had to pay 6 billion pound as war fine. अब तीन बार लिखो जर्मनी लॉस्ट तीन बार. फर्स्ट पॉइंट जर्मनी हैड टू पे 6 बिलियन पाउंड एज वार फाइन. अब तीन बार आप लिखोगे जर्मनी लॉस्ट जर्मनी लॉस्ट जर्मनी लॉस्ट. अब इसमें मैं फिल करवाऊंगी. जर्मनी हैड टू पे 6 बिलियन पाउंड एज वार फाइन. नेक्स्ट जर्मनी लॉस्ट इट्स Germany lost its 13% of territories and 10th of its population. 13% of its territories and 10th of its population. Germany lost 13% of its territories and 10th of its population. Next, Germany lost 75% of its iron and 26% of its coal reserves. 75% of its iron and 26% of its coal reserves. Germany lost 13% of its territories, 10th of its population. Germany lost 75% of its iron and 26% of its coal reserves. Next, Germany lost its industrial towns such as Rhine and Ruhr. Rhine and Ruhr. Germany lost its industrial towns such as Rhine and Ruhr. Next, number of soldiers of Germany was reduced by Allied powers. Number of soldiers of Germany was reduced by Allied powers. So these were the terms of this treaty. अगर आपको पेपर में ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स आ जाए तो यू विल राइट दिस ट्रीटी वाज साइंड बिटवीन अलाइड पावर्स एंड जर्मनी एंड अलाइड पावर्स फोर्स्ड वेमर रिपब्लिक टू साइन दिस ट्रीटी क्योंकि तब वेमर रिपब्लिक रूल कर रही थी जर्मनी में उनकी गवर्नमेंट थी. अलाइड पावर्स फोर्स्ड वेमर रिपब्लिक टू साइन दिस ट्रीटी. अब ये ट्रीटी कैसी थी? इट वॉज द डिस्ग्रेस ट्रीटी अगेंस्ट द प्रेस्टीज ऑफ जर्मनी नॉट इन द फेवर ऑफ जर्मनी. आप कोई भी पॉइंट्स लिखोगे मैं तो कितने बोल रही हूँ. It was humiliating act made by Weimar Republic. You can write any points. ठीक है? फिर आप terms बताओगे. Terms आपको आती हैं. First is Germany had to pay 6 billion pound as war fine. Next, Germany lost तीन बार लिख लो. ऐसे easy रहेगा. Germany lost 13% of its territories and 10th of its population. Germany lost 75% of its iron. 26% of its coal reserves. Germany lost its industrial towns such as Rhine and Ruhr. Next, number of soldiers of Germany was reduced by Allied powers. Last mein likh do. As this treaty was signed by Weimar Republic on the behalf of Germany, so Weimar Republic became unpopular. As this treaty was signed by Weimar Republic on the behalf of Germany, so Weimar Republic became unpopular in its beginning. जैसे ही आई आते ही लोगों में क्या हो गई? Unpopular. क्यों? ऐसा क्या काम किया था? Humiliating act made by Weimar Republic. Which was the humiliating act? ऐसा क्या किया था उसने? उसने डिसग्रेस ट्रीटी को साइन किया था. वेमर रिपब्लिक एज दिस ट्रीटी वाज साइंड बाय वेमर रिपब्लिक ऑन द बिहाफ ऑफ जर्मनी सो
Weimar Republic became unpopular in its beginning. आते ही अनपॉपुलर होगी लोगों में, ठीक है? Next. अब मैं पूछूं, what do you mean by Weimar Republic? Government formed in Germany, ठीक है? When Caesar William fled to other country. कितने साल रूल किया? From 1919 to 1933. Which treaty Weimar Republic had to sign? Treaty of Versailles. किस किस में हुई? Allied and Germany. Allied powers and Germany. क्यों अलाइड पावर्स ने जर्मनी को ही फोर्स किया? बिकॉज दे हेल्ड जर्मनी रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस वॉर एंड दैट्स व्हाई दे पुट वॉर इंडेमनिटी ऑन जर्मनी. दे पुट होल वॉर फाइन ऑन जर्मनी. उन्होंने कहा सारा फाइन जर्मनी देगा. इन दिस वॉर अलाइड पावर आल्सो सफर्ड हैवी लॉसेस. बहुत लॉस हुए थे यूके को, बहुत लॉस हुए थे, ठीक है? फ्रांस को लॉस हुए, रशिया को लॉस, सबको लॉस हुआ था इस वॉर में. वॉर होती है तो लॉस तो होते ही है. एंड अलाइड पावर्स ने अपनी सारी रिकवरी कहाँ से कर ली? जर्मनी. यूके ने तो अपनी रिकवरी इंडिया से भी कर ली थी. इंडिया वॉज द कॉलोनी ऑफ यूके इन दोज डेज ना, तो यूके ने तो डबल डबल रिकवरी की फ्रॉम जर्मनी एंड फ्रॉम इंडिया ऑल्सो. इंडिया से भी रिकवरी की उन्होंने. तो अलाइड पावर्स हेल्ड जर्मनी रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. उन्होंने जर्मनी पे देखो कितने कितने फाइन्स लगाए, जर्मनी को क्या क्या अपना उनको देना पड़ा. और ये सारा कुछ साइन करने के बाद वेमर रिपब्लिक दैट बिकेम अनपॉपुलर अमंग द पीपल ऑफ जर्मनी बिकॉज दिस वाज द ह्यूमिलिएटिंग एक्ट मेड बाय वेमर रिपब्लिक, ठीक है? तो नेक्स्ट टॉपिक इज राइट द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय वेमर रिपब्लिक. राइट द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय वेमर रिपब्लिक इन इट्स बिगिनिंग. और टू क्वेश्चंस बोलूंगी, आंसर इज सेम, सिर्फ आपको एंड में जाके थोड़ा सा आंसर चेंज करना अपने वे से. हम मैं एक बोलूंगी, दूसरा आप खुद बना लोगे. राइट द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय वेमर रिपब्लिक इन इट्स बिगिनिंग. और या फिर ये वाला क्वेश्चन, व्हाई वेमर रिपब्लिक बिकेम अनपॉपुलर इन इट्स बिगिनिंग. वेमर रिपब्लिक आते ही क्यों अनपॉपुलर हो गई? Why Weimar Republic became unpopular in its beginning? कोई भी क्वेश्चन आए, आंसर इज सेम, बस एंड वाला पॉइंट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा. फर्स्ट तो मैं बोल रही हूँ why Weimar Republic became unpopular in its beginning, ठीक है? मैं एक पॉइंट करके भी बताऊंगी हाउ टू डू अगर प्रॉब्लम्स वाला आता तो. फर्स्ट हेडिंग आप बना दोगे ट्रीटी ओवर सेल्स. Again, you will write Treaty of Versailles, but here no need to write the terms. Here you will write only the points. The Weimar Republic ne treaty sign ki thi, so that's why it became unpopular. Because displaced treaty thi. Write like this. ठीक है? मैं बोल देती हूँ एक बार. Treaty of Versailles. अब इसको आप कैसे लिखोगे? Treaty of Versailles. Allied powers. Forced Germany to sign a treaty of Versailles, and this treaty was signed by Weimar Republic on the behalf of Germany. Allied powers ने किसको force किया था treaty of Versailles sign करने के लिए? Germany को. And you know it very well कि ऐसा क्यों किया था? Because they held Germany responsible for the war. अब हर बार यही थोड़ा लिखी जाना हमने, अपने आप आपको बताना चाहिए. Allied powers forced Weimar Republic to sign a treaty of Versailles, and on the behalf of Germany, Weimar Republic signed this treaty. अब वही पॉइंट दोबारा लिख दो which you have done before. This was disgrace treaty. It was against the prestige of Germany, and it was humiliating act made by Weimar Republic. It's enough. अगर आपको प्रॉब्लम वाला क्वेश्चन आता है तो आप कह सकते हो Weimar Republic had to sign this treaty and this was the problem faced by it in its beginning. आते ही उसे ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी ना, उसे लाइट पावर्स ने फोर्स किया साइन दिस ट्रीटी. तो इस वे से आंसर सेम रहेगा, बस कुछ नहीं फर्क है, आप आंसर सेम रहेगा. फर्स्ट हेडिंग आपका बनेगा ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स. सेकेंड आप बता दोगे फाइनेंशियली क्रश्ड. Financially crushed.
financially crushed. Financially crushed. Crushed. अब इसमें आप बताओगे जर्मनी हैड टू पे या वेमर रिपब्लिक लिखो, वेमर रिपब्लिक हैड टू पे 6 billion pound एज वार फाइन. वेमर रिपब्लिक हैड टू पे 6 billion pound एज वार फाइन अकॉर्डिंग टू द ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स. But it had no money. It had no money. It was financially crushed. It was financially crushed. It was financially crushed. ruler kesar william fought this war by taking loans. And he had to pay this loan in the form of gold. So these loans were also paid by Weimar Republic and gold reserves of Germany got depleted. Ruler Kaiser William fought the war by taking loans and he promised that he would pay back in the form of gold. Usne kaha tha ki wo gold ki form mein pay kar dega. But these loans were also paid by Weimar Republic. So gold reserves of Germany got depleted. Gold reserves भी खाली हो रहे थे जर्मनी के. तो लोग Weimar Republic को ही responsible ठहराते थे. So gold reserves of Germany got depleted. पैसा भी नहीं था, gold reserves भी खाली हो ही जा रहे थे उधर से. Next आप बता दोगे इकोनॉमिक क्राइसिस. After the First World War, economic crisis came in the world. पूरे वर्ल्ड में आए थे. After the First World War, economic crisis came in the world. मैंने अभी बताया लाइट पावर्स को भी लॉस हुए थे. After the First World War, economic crisis came in the world. इसमें डेथ बहुत हुई थी, यंगस्टर मर गए थे घरों में, वुमेन एंड बूढ़े बच्चे थे, बच्चे बचे थे और कमाने वाला कोई नहीं था. ऐसी थी फर्स्ट वर्ल्ड वार. तो आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वार इकोनॉमिक क्राइसिस केम इन द वर्ल्ड. जर्मनी वाज वर्स्ट सफरर. अब जर्मनी की तो और पुअर कंडीशन थी. जर्मनी वाज वर्स्ट सफरर. Number of soldiers in Germany were reduced by Allied powers, so many soldiers became unemployed. Industries shut down. Business came down. Industries shut down, business came down, banks collapsed.
इंडस्ट्रीज शट डाउन, इंडस्ट्रीज बंद हो चुकी थी, बिजनेस डाउन जा चुके थे, बैंक्स कोलैप्स्ड, वैल्यू ऑफ करेंसी ऑफ जर्मनी केम डाउन इन ट्रिलियंस, वैल्यू ऑफ करेंसी ऑफ जर्मनी, जर्मनी की करेंसी की वैल्यू ट्रिलियंस में, टी से ट्रिलियंस में डाउन चली गई, वैल्यू ऑफ करेंसी ऑफ जर्मनी केम डाउन इन ट्रिलियंस, TRILLIONS, वैल्यू ऑफ जर्मनी, वैल्यू ऑफ करेंसी ऑफ जर्मनी केम डाउन इन ट्रिलियंस, यूथ ऑफ जर्मनी टर्न्ड टुवर्ड्स क्राइम एज दे हैड नो जॉब्स, यूथ ऑफ जर्मनी वॉज टर्न टुवर्ड्स क्राइम एज दे हैड नो जॉब्स, they spent their whole days by playing cards in the street, sara din youth streets mein cards khelte rehte, tash khelte rehte, they spent their whole day by playing cards in the streets, they were ready to do any kind of job but there were no jobs. There were no jobs in Germany. Next, defects in Weimar Constitution. Defects in Weimar Constitution. Defects. अब देखना ये defects तो थे ही नहीं, हम इंडिया में इन्हें follow करते हैं और लोगों को लगे ये defects हैं. क्योंकि वो लोग कहीं ना कहीं तब के लोग डिक्टेटरशिप के फेवर में थे. डिफेक्ट्स ऑफ वेमर कॉन्स्टिट्यूशन, डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसे लिख लो, डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन. अब फर्स्ट, क्योंकि डिफेक्ट्स पे सेपरेट क्वेश्चन पेपर में आ जाता है 3 नंबर का, ठीक है, तो इसको ध्यान से करना. डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन पेपर में कितनी बार क्वेश्चन आता है, राइट द डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाट डू यू नो अबाउट द डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन, 3 नंबर का पेपर में क्वेश्चन यही आ जाता है, डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन. अगर तो आपको वेमर रिपब्लिक की अनपॉपुलैरिटी वाला क्वेश्चन आए तो आपकी मर्जी, आप शॉर्ट कर सकते हो, बट अगर डिफेक्ट्स वाला सेपरेट क्वेश्चन आएगा देन यू हैव टू राइट ऑल द पॉइंट्स. डिफेक्ट्स इन वेमर कॉन्स्टिट्यूशन फर्स्ट आप बताओगे, फर्स्ट हेडिंग आप बताओगे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. अब इसमें आप बताओगे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में It brought rule by collision. अब एक मिनट मुझे बताओ, क्या इंडिया में कोलिजन गवर्नमेंट नहीं है? जब कांग्रेस थी तो हमारी कांग्रेस के अंडर मनमोहन सिंह की जो गवर्नमेंट थी तो कोलिजन गवर्नमेंट थी इंडिया में, है ना, इंडिया में कोलिजन गवर्नमेंट बनती है. हमारे यहाँ पे तो इसे प्लस पॉइंट मानते हैं, तो उन्होंने इसको डिफेक्ट माना. प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन इट ब्रोट कोलिजन गवर्नमेंट, इट ब्रोट क्या लेके आई है, कोलिजन रूल. इसमें आप प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में बताओगे इट ब्रोट कोलिजन रूल. फर्स्ट ये डिफेक्ट उनको लगा. सेकेंड, आर्टिकल 48. अब इसमें आप बताओगे इट गेव प्रेसिडेंट द पावर्स टू इम्पोज एमरजेंसी. हमारे इंडिया में हम हैं प्रेसिडेंट के पास. इट गेव प्रेसिडेंट द पावर्स टू इम्पोज एमरजेंसी एंड टू सस्पेंड सिविल राइट्स. इंडिया में हम इसे फॉलो करते हैं,
जब इंडिया में हमारे प्रेसिडेंट के पास फुल राइट है, जब नेशनल इमरजेंसी आती है तो प्रेसिडेंट कैन सस्पेंड अवर फंडामेंटल राइट्स, कर सकती है हमारी गवर्नमेंट हमारे फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड। तो आर्टिकल 48 क्या लेके आया? आर्टिकल 48 गेव प्रेसिडेंट द पावर्स टू इम्पोज एमरजेंसी एंड और साथ में टू सस्पेंड सिविल राइट एंड रूल बाय डिक्री एंड रूल बाय डिक्री DECRE एंड रूल बाय डिक्री इन इंडिया वी आर फॉलोइंग दिस और उनको ये डिफैक्ट्स लगे। अब इसी में आप बताओगे पीपल ऑफ जर्मनी वर नॉट इन द फेवर ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, दे वर इन द फेवर ऑफ डिक्टेटरशिप, तभी उनको ये डिफैक्ट्स लगे ना। पीपल ऑफ जर्मनी वर नॉट इन द फेवर ऑफ डेमोक्रेसी, दे वर इन द फेवर ऑफ डिक्टेटरशिप, क्योंकि ये तो फेडरल लाइंस पे लेके आई थी। फेडरल आपको पता है पावर्स की डिवीजन, सेंट्रल स्टेट में पावर्स बट जाना, ये तो कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक रूल लेके आई थी, लोगों को राइट्स भी दिए थे वेमर रिपब्लिक ने। बट पीपल ऑफ जर्मनी दे वर नॉट इन द फेवर ऑफ डेमोक्रेटिक रूल, दे वर इन द फेवर ऑफ डिक्टेटरशिप, दैट्स व्हाई दे टर्न्ड अगेंस्ट वेमर रिपब्लिक। लास्ट हेडिंग आप बना दोगे पॉपुलैरिटी ऑफ हिटलर, पॉपुलैरिटी ऑफ हिटलर। अब इसको बच्चे हम कल करेंगे पॉपुलैरिटी ऑफ हिटलर। जैसे मैं बोलूं कि कांग्रेस पॉपुलर होती जा रही है एंड बीजेपी इज बिकमिंग अनपॉपुलर, ऐसे, या मैं बोलूं बीजेपी इज बिकमिंग पॉपुलर एंड कांग्रेस इज बिकमिंग अनपॉपुलर, ऐसे सेम है। तो पॉपुलैरिटी ऑफ हिटलर, हिटलर पॉपुलर होता जा रहा था, वेमर रिपब्लिक अनपॉपुलर होती जा रही थी, ठीक है। तो ये इसमें हमने करना है, वी विल डू इट ऑन टुमारो, ठीक है। एंड रिवाइज द टॉपिक विच यू हैव डन टूडे। थैंक यू फॉर लिसनिंग and have a nice